हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल ग्राउथ। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इस एम्पलीफायर को हम रिपेयर करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये है एम्पलीफायर। इसमें ये बोर्ड लगा है और मैं इसे अब पावर ऑन करके दिखा रहा हूँ आपको कि क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो देखिए, इसमें सीरीज टेस्टिंग लैंप जल रहा है, मतलब कहीं शॉर्टिंग है। सीरीज टेस्टिंग लैंप का इतना जलना शॉर्टिंग का ही संकेत होता है। और इसकी आवाज़ भी देखिए आप, हमिंग आ रही है, देख सकते हैं हमिंग आ रही है। और ये सीरीज टेस्टिंग लैंप जल रहा है। तो इसमें कोई ना कोई ट्रांजिस्टर शॉर्ट है, तो इसे रिपेयर करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर फटा हुआ दिखाई दे रहा है और दो रेजिस्टेंस भी जली हुई है। ये ट्रांजिस्टर आप देख सकते हैं पूरा फट चुका है, पीछे का हिस्सा फट करके गायब हो गया, ये देख सकते हैं। और इस तरह की हमिंग इसमें आ रही है, आवाज़ नहीं आ रही। कोई सॉन्ग प्ले करते हैं तो सॉन्ग की आवाज़ नहीं आती और इस तरह हमिंग आती है। तो इस फॉल्ट में क्या करना है, और इस ट्रांजिस्टर के साथ साथ और भी ट्रांजिस्टर ख़राब हो सकते हैं। तो दोस्तों, हमें सभी ट्रांजिस्टर को चेक करना है, क्योंकि फटा हुआ ट्रांजिस्टर तो हमें दिखाई दे गया, लेकिन ये पीछे जो ट्रांजिस्टर लगे हैं बड़े टीओ पैकेज ट्रांजिस्टर, इनको भी चेक करना है, ये भी ख़राब हो सकते हैं। तो इनको कैसे चेक करना है, इनके 3 वायर लगे हैं, तो तीनों वायर में से कोई से 2 वायर हम हटा देंगे और उसके बाद इनको चेक करेंगे। एक वायर तो लगा रह सकता है, चाहे कोई सा भी, और 2 वायर हम हटा करके इसको चेक करेंगे। तो इस तरह अब ये ट्रांजिस्टर सही है। इस तरह से हम सभी ट्रांजिस्टर को चेक कर लेंगे। हालांकि इसमें 2 चैनल है और एक चैनल के ही रेजिस्टेंस और ट्रांजिस्टर जले हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सभी को चेक कर लेंगे तो सही रहेगा। तो इस तरह से सभी ट्रांजिस्टरों के 2-2 वायर हटा करके हम चेक कर लेते हैं। तो ये ट्रांजिस्टर भी सही दिखा रहा है। तो दोस्तों, मैं जल्दी से फटाफट से इन चारों ट्रांजिस्टरों को चेक कर लेता हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा बन जाता है। तो इस तरह से हम इनको चेक कर लेंगे और जो भी ट्रांजिस्टर ख़राब होगा उसे निकाल करके उसकी जगह पर दूसरा ट्रांजिस्टर लगा देंगे। तो दोस्तों, इनमें से सभी ट्रांजिस्टर सही है, तो मैं इन सभी ट्रांजिस्टरों के वायर फिर से लगा देता हूँ और अब इस ट्रांजिस्टर को निकाल के दूसरा लगाएंगे जो कि फटा हुआ है। और ये ट्रांजिस्टर जनरली पर्पज़ में यूज किया जाने वाला ट्रांजिस्टर है, NPN। इसके नंबर 148 या 548, 547। तो दोस्तों, अभी 2 ट्रांजिस्टर और बचे हैं इस सेक्शन के, इस चैनल के, तो इनको भी चेक करेंगे। तो ये ट्रांजिस्टर भी ख़राब दिखाई दे रहा है और बोर्ड में लगे हुए ट्रांजिस्टर पर चेक करना थोड़ा मुश्किल होता है। ये ट्रांजिस्टर सही दिखा रहा है, और किसी ट्रांजिस्टर या कंपोनेंट पे हमें डाउट हो तो उसे बाहर निकाल करके चेक करना है। तो ये 2 ट्रांजिस्टर, एक तो फटा हुआ है और दूसरा ये शॉर्ट दिखा रहा है।
तो इन ट्रांजिस्टर को हम बाहर निकाल करके चेक कर लेते हैं। चेक करा देगा। ये है पीएनपी ट्रांजिस्टर, इसके नंबर मैं आपको दिखाऊंगा अभी। तो देखिए ये भी शॉर्ट है, और पीसीबी में हमने चेक किया तब भी शॉर्ट दिखा रहा था। ये देख सकते हैं, ठीक है। तो इन दोनों ट्रांजिस्टरों की जगह पर दूसरे ट्रांजिस्टर हम लगाएंगे। ये पीएनपी ट्रांजिस्टर है BC 557, इसकी जगह पर 157, 158 भी लगा सकते हैं, 557 भी लगा सकते हैं, 558 भी लगा सकते हैं। और इनकी जगह पर ये भी नहीं हो तो इसकी जगह पर हम 10-15 ट्रांजिस्टर भी लगा सकते हैं। 148 या 548 की जगह पर हम 18-15 लगा सकते हैं, और 557 है पीएनपी ट्रांजिस्टर, इसकी जगह पर हम 10-15 ट्रांजिस्टर लगा सकते हैं। तो मेरे पास ये दोनों ट्रांजिस्टर है, तो दोनों ट्रांजिस्टरों को मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ। और इनकी जगह पर अगर 10-15 हम लगाएंगे, जैसे पीएनपी ट्रांजिस्टर 557 की जगह पर, तो थोड़ा उसका बेस एमीटर के जो है कनेक्शन है, थोड़ा उनको पलट करके लगाना होगा। जिस तरह ये लगे हैं उस तरह नहीं लगा सकते। तो चलिए चेक करके देखते हैं। अब टेस्टिंग लैंप नहीं जला और आवाज़ भी इसमें आ चुकी है। देखिए टेस्टिंग लैंप नहीं जला और अब आवाज़ आ चुकी है। और इस पर हम सॉन्ग प्ले करके देखेंगे। और दोस्तों ये रेजिस्टेंस ओनली गर्म हो करके ही ऐसी दिख रही है, ख़राब नहीं है। तो चलिए ये USB से सॉन्ग प्ले करके देखते हैं। देखिए इसमें आवाज़ आ गई, सॉन्ग भी प्ले हो गया। और बहुत ही अच्छी बड़ी क्वालिटी इस एम्पलीफायर में मिलती है। तो ये हमारा एम्पलीफायर अब सही हो चुका है, वगैरह सब सही काम कर रहा है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, और जो भाई लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, इसके साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना, क्योंकि इस तरह की वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर मिलती रहती है।